क्या आपको पता है कि अनाज ले जाने वाले एक जहाज के अंदर 90,000 मैट्रिक टन अनाज भरा जाता है, लेकिन इसमें से करीब 10,000 टन अनाज रास्ते में ही गायब हो जाता है। इसका कारण है ये पक्षी। जब इस अनाज को जहाज में लोड किया जा रहा होता है तो लाखों की संख्या में पक्षी वहां पहुंच जाते हैं। ये पक्षी इतनी बड़ी संख्या में होते हैं कि अनाज चोंच से उठाकर कार्गो होल बंद होने तक हजारों टन अनाज खा जाते हैं। लेकिन समस्या यहीं खत्म नहीं होती। ये पक्षी अनाज खाने के बाद जहाज पर ही गंदगी करने लगते हैं, जिससे पूरे जहाज में गंदगी और बदबू फैल जाती है।